गांव के एक कोने में रामू नाम का एक बुजुर्ग किसान रहता था। हर सुबह वो अपनी जमीन को प्रणाम करता और कहता, जय धरती माँ। लेकिन उस साल बारिश नहीं हुई थी, खेत की मिट्टी फट गई थी और पौधे मुरझा रहे थे। गांव के कुएं भी सूख गए थे और लोग चिंता में डूबे थे। रामू काका हर शाम अपने खेत की रखवाली करने जाने लगे। वो जानते थे कि जानवर रात में फसल बर्बाद कर सकते हैं। एक रात खेत के पास कुछ झाड़ियों में हरकत हुई। रामू ने डंडा उठाया पर सामने निकला एक बड़ा सा भेड़िया। रामू डर गया, लेकिन भेड़िया बस उन्हें देखता रहा और फिर चुपचाप चला गया। अगली रात फिर वही हुआ। इस बार रामू और भेड़िए की आंखें मिली, लेकिन कोई हमला नहीं हुआ। फिर एक रात एक नीलगाय खेत में घुस आई तो वही भेड़िया अचानक आया और नीलगाय को भगा दिया। रामू चौंक गया। भेड़िया उनकी फसल बचा रहा था। रामू का डर अब हैरानी में बदल गया। उन्होंने उसी रात भेड़िए के लिए दूध और रोटी रख दी और अगली रात भेड़िया आया और धीरे से खाकर चला गया। अब रामू और भेड़िए के बीच अनोखा रिश्ता बन गया था। रामू ने उसका नाम रखा शेरू। शेरू अब हर रात खेत की रखवाली करता था। वह बंदरों, नीलगाय और छोटे जानवरों को खेत से दूर रखता था। गांव वाले रामू को पागल समझने लगे। वो कहते, काका का दिमाग खराब हो गया है, भेड़िया पाल के रखा है। लेकिन रामू मुस्कुराकर कहता, जानवर भी दोस्त बन सकते हैं अगर हम दिल से रिश्ता निभाएं। धीरे धीरे खेत फिर से हरा भरा हो गया। फसलें लहराने लगी। गांव वालों को अब रामू और शेरू की दोस्ती अच्छी लगने लगी। सबने देखा कि शेरू एक वफादार साथी है। रामू ने पेड़ पर एक बोर्ड लगाया, शेरू का खेत। पर एक दिन शेरू नहीं आया। रातें गुजरती गई। रामू इंतजार करता रहा। फिर एक सुबह खेत के पास एक पहाड़ी पर शेरू घायल पड़ा मिला। रामू भागते हुए गया, उसे उठाया और घर ले आया। उन्होंने इसका इलाज किया, पट्टी की और उसे खाना खिलाया। कुछ हफ्तों के बाद शेरू ठीक हो गया और फिर से खेत में नजर आने लगा। अब गांव वाले भी उससे प्यार करने लगे थे। उन्होंने रामू को माला पहनाई और कहा, आपने हमें सिखाया कि सच्ची दोस्ती रूप नहीं देखती है। शाम के समय रामू और शेरू खेत के किनारे बैठकर सूरज को डूबते देखते। अब उनका रिश्ता सिर्फ किसान और जानवर का नहीं था, वो परिवार बन चुका था। गांव के बच्चों ने दीवार पर एक चित्र लगाया, भेड़िया और किसान दोस्ती की मिसाल। और फिर एक रात खुले आसमान के नीचे शेरू ने एक हल्की सी आवाज में हुक लगाई। रामू के पास लेट गया।